नमस्कार, स्वागत आप सभी का यूट्यूब चैनल नॉलेज टीवी। हरियाणा मौसम बड़ी अपडेट। हरियाणा में आगे कैसा रहेगा मौसम, हरियाणा में इस दिन से होगी बारिश, क्या है पूरी अपडेट आइए देखते हैं। हरियाणा की हर छोटी से बड़ी मौसम की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए देखते हैं अभी अभी हरियाणा मौसम बड़ी अपडेट। हरियाणा में आगे कैसा रहेगा मौसम। हरियाणा में 4 मार्च की रात यानी बुधवार की रात से मौसम में बदलाव दिखेगा। एक नया पश्चिमी विक्षोभ 4 मार्च की रात से पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में सक्रिय हो जाएगा, जिसके कारण हरियाणा में बादल छाए रहेंगे। वहीं प्रदेश के उत्तरी जिलों में कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी की होने की भी संभावना है। प्रदेश में मार्च महीने में ही गर्मी पड़ने लग गई है, जिसके कारण दिन के अलावा रात को भी तापमान बढ़ रहा है। प्रदेश में अधिकांश जिलों में दिन का अधिकतम तापमान 30 डिग्री को पार कर गया है। इससे दिन में तेज गर्मी का एहसास हो रहा है। वहीं रात के तापमान में भी बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। 9 शहरों का रात का न्यूनतम तापमान 15 डिग्री पार कर गया है। हिसार का न्यूनतम तापमान सबसे अधिक 16.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। वहीं करनाल का तापमान सबसे कम 13.5 डिग्री सेल्सियस रहा है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार मार्च के पहले सप्ताह में हरियाणा में अधिकतम तापमान में धीरे धीरे से 5 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी हो सकती है। इसके बाद तापमान में कोई खास बदलाव की संभावना नहीं है। वर्तमान में हरियाणा में मौसम शुष्क बना हुआ है। दिन और रात दोनों के तापमान सामान्य से अधिक दर्ज किए जा रहे हैं। रात्रि का तापमान 11 से 16 के बीच प्रदेश के शहरों में दर्ज किया गया। दिन का तापमान 28 से 32.7 डिग्री सेल्सियस के बीच चल रहा है। पंखे चलने शुरू हो गए हैं। मार्च की शुरुआत से ही रात भी गर्म होने लगी है। रात का तापमान भी 15 से 16 डिग्री के आसपास बना हुआ है, जिसकी वजह से रात के समय भी लोगों ने गर्म कपड़े पहनने बंद कर दिए हैं। वहीं दिन और रात के समय भी लोगों ने पंखा चलाना शुरू कर दिया। तो ये हरियाणा मौसम से बड़ी अपडेट। बुधवार रात को पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा, जिससे बूंदाबांदी के आसार हैं। तो ये बड़ी अपडेट, पल पल की जानकारी मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।